व्हाट्स अप पीपल, अभी हम कारगर में आ चुके हैं। ये देखिए आज फटे मज़ा आने वाला है। ये देखिए कपल गोल्स, ध्यान से देखिए इसे। ये देखिए यही है वो। ओ माय गॉड, डीजे कॉस्मिक इज इन द हाउस। व्हाट्स अप व्हाट्स अप, व्हाट इज अप व्हाट इज अप। बख्शी ब्रो, क्या हाल? आज फुल ट्रैकिंग करेंगे, मचाएंगे। अरे ब्रो, अरे क्या कर रहे हैं? ये देखिए दिल्ली से ट्रैकिंग करने आए खारघर, स्पेशली खारघर। कहाँ है? पहाड़ उधर है, वहाँ पे जाना हमें। कार स्टेशन के बाहर ही है ये पहाड़। खारघर, खारघर सॉरी कारघर। कार स्टेशन के बाद सोशल है। हाँ सोशल है। मेरा नाम है ना, क्या है मालूम है क्या? ये वो पहाड़ है। सामने का ये योगी है, योगी है। हाय ब्रो, बट पहले हो गया। हाय फ्रेंड्स, मैं मुंबई आया था, डिमोन भाई तो मिले नहीं। नेक्स्ट टाइम कमिंग मीटिंग कारगर स्टेशन, गोइंग दिल्ली, बाय। और ये हम आ गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये जंगली जानवर 80s में थे यहाँ पे। अरे वाह, देखा ऐसे ऐसे टैलेंटेड लोग हैं हमारे पास। आदिवासी हूँ मैं, जंगल मेरा घर है और बस मैं यही रहना चाहता हूँ। वो देखो गिर गया हो। ये स्लिप हो रहा है, सा इधर संभाल गया। ये देखिए, ये तो खतरनाक चढ़ान होगा अभी। और ये नदी आगे है, पेड़ फटाफट जल्दी आ, थोड़ा अंदर साइड जा, अंदर साइड जा। हम लोग आ गए ना? नहीं ट्रैक बोलता है इसको, अभी चालू है ट्रैक, समझ गया ना? ट्रैक इज देयर, इज ट्रेकिंग द माउंटेन इज द पत्ता। गिरेगा। मुंबई के अंदर भी पहाड़ है। बाद में अभी आजा फुल अंजलि।
क्या ब्यूटीफुल नज़ारा है मुंबई का, वो देखिए। योगा कर रही है, योगा। So guys, अभी हम पानी के अंदर जाएंगे। पानी राइट, बस मेरे साथ रहिए, डटे रहिए। अपना पैर और हाथ जमीन पे रखना इम्पोर्टेंट है, तो स्लिप होगी, फिर भी गिर सकते तुम लोग। बहुत भारी है अमेज़न के जंगल में। हाँ, फाइनली हम पहुंच रहे हैं। जैसे कहा था मैंने, यहाँ बीच बीच में बहुत भारी खड्डा है। पानी के दबाव के कारण हम ऊपर चढ़ नहीं पा रहे। पानी का आप जैसे देख सकते हैं, हमारे फ्रेंड ने भी यहाँ तक पहुँच गया। हमारे और एक फ्रेंड आ रहे हैं।